अगर आपकी कमर में दर्द होता है, टांगों में दर्द होता है, जोड़ों में दर्द होता है, पट्ठों में दर्द होता है, तो एक तेल बना के लगाएं। 5 दिन के अंदर अंदर बूढ़ा बाबा भी केटू पहाड़ पे चढ़ जाएगा गारंटी के साथ। आपने 1 कप सरसों का तेल गर्म करना, उसमें आपने एक पूरा देसी लहसन डालना छिलके समेत। अच्छी तरह आपने इसको पकाना। जब लहसन काला स्याह हो जाएगा तब आपने इसको उतार लेना और छान लेना। ये तेल अपनी दर्द वाली जगह पे लगा के 15 मिनट अच्छी तरह मालिश करें। 5 दिन रोजाना, आपका दर्द बिल्कुल गायब हो जाएगा। अगर अपना मोटापा खत्म करना है, इंस्टाग्राम पे डीएम करें। मैं दोस्तों 7 दिन ਤੁਹਾਡੇ ਦੰਦ ਵਾਈਟ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। ਤੁਸੀਂ ਚਾਹ ਪੀਂਦੇ ਹੋ, ਕਾਫੀ ਪੀਂਦੇ ਹੋ, ਸਿਗਰਟ ਪੀਂਦੇ ਹੋ, ਪਾਨ ਖਾਂਦੇ ਹੋ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਦੰਦਾਂ ਤੇ ਸਟੇਨਸ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਦਾਗ ਪੈ ਗਏ ਨੇ। ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਾਲਾ 7 ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਤੁਹਾਡੇ ਦੰਦ ਚਿੱਟੇ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। ਤੁਹਾਡੇ ਦੰਦਾਂ 'ਚ ਦਰਦਾਂ ਨੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਮੂੰਹ 'ਚ ਜਰਾਸੀਮ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਮੂੰਹ 'ਚ ਸਮੈਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਸਭ 7 ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਕਲੀਅਰ ਹੋਏਗਾ। ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਦੋਸਤੋ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਅਦਰਕ ਦਾ ਪੀਸ ਲੈ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਪੀਲ ਕਰਕੇ ਉਹਨੂੰ ਗ੍ਰੇਟ ਕਰ ਲਵੋ। कम से कम 2 चमचे जिन्ना होवे, अद्धा चमचा उस तुसी नमक ऐड करना है, 1 चमचा तुसी और टूथपेस्ट दा ऐड करना है। कोलगेट दी होए तो सब तो बेस्ट है दोस्तों, जे नहीं कोई भी चलेगी। और तुसी ताजा नींबू निचोड़ के 1 चमचा मिक्स करके किसी भी एक डब्बी च रख लो। एंड तुसी यूज करो दोस्तों, 1 हफ्ते तुहानू रिजल्ट नजर आ जाएगा। तुसी वैसे भी यूज कर सकते हो, पर इहनू विच तुसी ब्रेक देनी है। इंशाअल्लाह ताला तुसी भरा नू याद करोगे, ਤੁਹਾਡੇ ਮੂੰਹ 'ਚ ਸਮੈਲ ਵੀ ਚਲੀ ਜਾएगी, ਸਾਰੇ ਦਾਗ ਸ਼ੂ ਵੀ ਚਲੇ ਜਾਣਗੇ, ਜਰਾਸੀਮ ਮਰ ਜਾਣਗੇ, ਦਰਦਾਂ ਵੀ ਚਲੀ ਜਾਣਗੀਆਂ। दुआ च पढ़ाने याद रखियो। अस्सलाम वालेकुम दोस्त, की रिक्वेस्ट है ना, 2 मिनट तो खांसी हो रही है, काफी इलाज करवाया, काफी कुछ इन्होंने पैसे खर्चे ने, सिरप ले ने, कफ कैंडियां ले ने, मगर इन्होंने आराम नहीं आ रहा। तो दोस्त आज मैं तुहानू बहुत जबरदस्त इलाज दसांगा इंशाअल्लाह ताला। तुहानू खांसी की, तुहानू ठंड नज़ला जुकाम भी नहीं कदी कोल आएगी। खांसी शायद गिल्ली होए या सुक्की होवे, इंशाअल्लाह ताला तुहानू बहुत जबरदस्त मैं रेमेडी दसांगा। दोस्त तुसी अदरक दा एक पीस लै लो, ओनू ग्रेट करके और 6-7 चमचे जूस कर लो, और 3 चमचे तुसी शहद दे मिक्स कर लो, और तुसी अद्धा चमचा काली मिर्च दा मिक्स कर लो। इंशाअल्लाह ताला तुहाडे कोल नज़ला जुकाम ठंड खांसी टिकेगी नहीं। तो तुसी दोस्तों और अलावा प्रेशर पॉइंट मैं दसना वा, यह प्रेशर पॉइंट गले दा, एन तुसी इस तरह 2 तो 3 मिनट प्रेशर मसाज देनी है दोवां साइडां ते। इंशाअल्लाह ताला तुहानू इन्ना सुकून मिलेगा। तो दोस्तों मेरा यूट्यूब चैनल मेरे प्रोफाइल ते लिंक है, उन्हें सब्सक्राइब करना। तो दुआ च पढ़ाना याद रखना। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जो तुहानू क्लस्टर पेन है, क्लस्टर पेन एक टाइप ऑफ हैडेक है, सिमिलर टू कह लो कि माइग्रेन। जिन माइग्रेन भी एक साइड दी होंदी है ते यारी भी एक साइड ते होंदी है, मगर इहदा डिफरेंट की है, थोड़ा थल्ले आंदी है फेस ते। एक साइड ते अख ते भी दर्द होंदी है, ते एक साइड ते तुहाडे नोज ते भी होंदी है। इन्ना अख च पानी भी निकलदा है, किसी वक्त किसी वक्त रनी नोज भी होंदा है। तो बहुत ही बंदे नूं पैनिक करदे, तुसीं हत्थ नाल मलदे मुलदे, तुहानू समझ नहीं आंदी की करना। तो दोस्तों यह ज्यादातर मर्दां च भी ते औरतां च भी है, मगर 2/3 मर्द च कह लो तो 1/3 औरतां च। ते यह मोस्टली नाइट टाइम लोगों को होंदा है। यह बहुत आसान इलाज है दोस्तों। यह मैं प्रेशर पॉइंट के निशान लगाए दे ने, यह अंगूठे दोनों साइडों ते, पहले जॉइंट तो थोड़ा जिहा थल्ले साइड ते सॉफ्ट जगह ते। तुसीं की करना, रबड़ वाली पेंसिल लै लो दोस्तों, इहनू तुसीं इस तरह प्रेशर दे के मतलब 2-3 मिनट दोनों साइडों ते। जे नहीं अवेलेबल होने अलावा तुसीं इस तरह भी कर सकते हो, दोनों साइडों ते प्रेशर मसाज। और नाल नाल तुसीं दोस्तों यह मैं पॉइंट पहले भी दस्सिया, बड़ा मेजर पॉइंट है। तुसीं इस जगह ते भी 2 मिनट करना, ते नाल अदरक दा कावा पियो, तो दुआ च पढ़ाना याद रखो।